गुड मॉर्निंग माय डियर होम्योपैथ। आज हम लोग एक ऐसे ऑडियो केस के बारे में डिस्कस करेंगे जिसमें पेशेंट अंदर से डरा हुआ है। द ऑडियो क्लिप इज लेस देन 4 minutes। द पेशेंट gave consent to publish this audio conversation for our learning purpose. Male patient, age 42 years approx, suffering from fever, persisting cough, body pain, etc. for last 2 or 3 weeks. The patient is government employed and his duty is in quarantine center. The patient is in Bihar and I am in Gujarat. Now, we first listen the audio clip and then we analyze, and at last we convert the language of the patient into the rubrics. हेलो। हेलो। हाँ नमस्ते डॉक्टर। हाँ नमस्ते नमस्ते, बोलिए। बोल रहे हैं कि हमें तो इधर 12-13 दिन से बुखार जैसा लग रहा है, पूरे शरीर में दर्द है, खांसी भी है थोड़ा सा। अच्छा। हल्का फुल्का गला में दर्द रह रहा है। और इधर हम क्वारंटाइन में ड्यूटी कर रहे हैं। अच्छा अच्छा। तो ये 2-3 दवा भी इधर हम कुछ लिए, लेकिन उससे कोई खास फायदा समझ में नहीं आ रहा है। अच्छा अच्छा। तो कुछ दवा बताते। कितना दिन से ये सब तकलीफ चल रहा है अभी? ये लगभग 10-12 दिन हो गया। अच्छा, ठीक ठीक। उधर थोड़ा हल्का था, लेकिन इधर थोड़ा सा ज्यादा ही लग रहा है कुछ। तो जैसे 10-12 दिन हो गया, दवाई भी लिया 2-3 बार, कुछ फर्क नहीं लग रहा है, तो अभी चिंता टेंशन तो मन में ज्यादा नहीं हो रहा है? टेंशन तो हो ही रहा है, थोड़ा सा लग रहा है कि जैसे ठीक नहीं हो रहा है। और इधर क्वारंटाइन में ड्यूटी कर रहे हैं, तो कभी कभी मन में ये आता है कि कहीं में कोरोना जैसा कुछ तो नहीं हो गया। अच्छा ये अच्छा। मन में रोज शाम में बुखार आ जाता है। अच्छा। शाम ही में बुखार बढ़ रहा है, तो कभी कभी मन में ये भी आता है कि कहीं ये टीबी जैसा तो कुछ नहीं है। ये अच्छा जो है अच्छा, मन में सही थोड़ा बात सा है, सही बात है। अभी वो सीजन के चलते अभी सब मन में आ ही जाता है कि कोरोना का भी फैलाव भी हुआ जाता है। जी हाँ। सही तो बात आप है। वहाँ ड्यूटी कर रहे हैं, तो वहाँ थोड़ा सा ऐसा मन में एक डर बना रहता है। हमारे यहाँ पॉजिटिव भी 2-3 केस निकल गया। सही बात है। ठीक है, मन में और कुछ डर आता है इस चीज को लेके? डर तो वैसा कुछ नहीं आता है, लेकिन अब थोड़ा सा अब यहाँ से ड्यूटी करके घर जाते हैं, अब घर में बच्चे हैं, बच्चे पास में आ जाते हैं। अच्छा। तो ये चिंता बना रहता है कि बच्चे मानते हैं नहीं, और पास में आ जाते हैं तो कहीं हमसे उनको ना हो जाए, इस तरह का एक डर बना रहता है। सही बात है, बच्चे लोग का चिंता ज्यादा हो जाएगा, बच्चे को हो जाएगा तो फिर और ज्यादा दिक्कत हो जाएगा, मुश्किल हो जाएगी। सही बात है, सही बात है। इसलिए सोच रहे हैं कि अपने आप को क्वारंटाइन कर लें 14-15 दिन के लिए, अलग कर लें। हाँ सही बात है, कुछ दिन के लिए कर लेना अच्छा है। जी सोच रहे हैं, लेकिन बीमारी जो है ये समझ में नहीं आ रहा है। सही बात है। और भी कुछ मन में आता है? नहीं, और कुछ तो मन में नहीं आ रहा है, लेकिन बुखार जो है वो रोज शाम में आ जाता है। थोड़ा बहुत लक्षण तो उस तरह का दिख रहा है, लेकिन ऐसा कुछ मतलब लक्षण जो है वो नहीं दिख रहा है। बच्चों को लेकर ही ज्यादा थोड़ा सा टेंशन है। अच्छा, क्या लक्षण नहीं? सोचते हैं कि मान लीजिए कि अगर एलोपैथ को हम दिखाते हैं तो या उनको देते हैं, ज्यादा से ज्यादा क्या करेंगे, क्वारंटाइन में डाल देंगे। हाँ सही बात है, सही और बात तो है। कुछ होगा नहीं। सही बात है। और जैसे मतलब उस तरह का कोई सीवियर लक्षण भी नहीं आ रहा है, जैसे दम फूलने की शिकायत, सांस में तकलीफ, इस तरह का कुछ है भी नहीं। अच्छा अच्छा। पर एक तरफ मन में डर आता है कि कहीं ऐसा हो तो नहीं गया, और दूसरी तरफ ऐसा भी लगता है कि ऐसा कोई लक्षण भी नहीं है ज्यादा। जी जी, ये है। तो इसी तरह मैंने बहुत कंफ्यूजन है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है क्या करें क्या नहीं। सही बात है, सही बात है। तकलीफ ठीक ठीक, चिंता वाली कोई बात नहीं है, और दवाई से आ ही जाएगा, कुछ एक दिन के अंदर ही सब कुछ आ जाएगा। जी, कुछ ऐसा दवा मतलब बिल्कुल ठीक हो जाए। बिल्कुल बिल्कुल। आपका फीस जो है वो ट्रांसफर कर दिए हैं आपके अकाउंट। अच्छा, ओके ओके ओके, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। ठीक है, अभी जो है ना अच्छा से देख करके व्हाट्सएप में मेडिसिन का नाम और डोज लिख के भेज देते हैं, और मेरे को कुछ एक दिन में ही बताना कि अभी कैसा लग रहा है। Hello friends, I am Dr. Mukesh Gangani on my YouTube channel The Art of Homeopathy.
The rubrics are following what I have taken after case taking. Delusion, image, frightful. Anxiety, children, about. Careful, objective, reasonable. Confusion, mixes objectives and subjectives. Confusion, heat during, light desire for. And the medicine is Calcarea carb, covering all these rubrics after repertorization. If we can understand half of these rubrics, we can easily reach the simillimum. Now we enter our next section, brief case. I asked direct questions also because the patient himself is a practitioner. टेंशन तो हो ही रहा है, थोड़ा सा लग रहा है कि जैसे ठीक नहीं हो रहा है। और इधर क्वारंटाइन में ड्यूटी कर रहे हैं तो कभी कभी मन में ये आता है कि कहीं में कोरोना जैसा कुछ तो नहीं हो गया। अच्छा, मन में रोज शाम में बुखार आ जाता है। अच्छा, शाम ही में बुखार बढ़ रहा है तो कभी कभी मन में ये भी आता है कि कहीं ये टीबी जैसा तो कुछ नहीं है। अच्छा। Delusion, image, frightful. Confusion, heat during. सही बात। वहाँ ड्यूटी कर रहे हैं तो वहाँ थोड़ा सा ऐसा मन में एक डर बना रहता है। हमारे यहाँ पॉजिटिव भी 2-3 केस निकल गया। सही बात है। ठीक है, मन में और कुछ डर आता है इस चीज को लेके? डर तो वैसा कुछ नहीं आता है, लेकिन अब थोड़ा सा अब यहाँ से ड्यूटी करके घर जाते हैं, अब घर में बच्चे हैं, बच्चे पास में आ जाते हैं। अच्छा। तो ये चिंता बना रहता है कि बच्चे मानते हैं नहीं और पास में आ जाते हैं तो कहीं हमसे उनको ना हो जाए, इस तरह का डर बना रहता है। सही बात है, बच्चे लोग का चिंता ज्यादा हो जाएगा, बच्चे को हो जाएगा तो फिर और ज्यादा दिक्कत हो जाएगा, मुश्किल हो जाएगी। Delusion, image, frightful. Anxiety, children, about. इसलिए सोच रहे हैं हम कि अपने आप को क्वारंटाइन कर लें 14-15 दिन के लिए, अलग कर लें। हाँ, सही बात है, कुछ दिन के लिए कर लेना अच्छा है जी, सोच रहे हैं, लेकिन बीमारी जो है ये समझ में नहीं आ रहा है। Confusion, heat during, careful. सही बात है। और भी कुछ मन में आता है? नहीं, और कुछ तो मन में नहीं आ रहा है, लेकिन बुखार जो है वो रोज शाम में आ जाता है। अच्छा। बहुत लक्षण तो उस तरह का दिख रहा है, लेकिन ऐसा कुछ मतलब लक्षण जो है वो नहीं दिख रहा है। बच्चों को लेके ही ज्यादा थोड़ा सा टेंशन है। अच्छा, क्या लक्षण नहीं? सोचते हैं कि मान लीजिए कि अगर एलोपैथ को हम दिखाते हैं तो या उनको देते हैं, ज्यादा से ज्यादा क्या करेंगे, क्वारंटाइन में डाल देंगे। हाँ, सही बात है। और तो कुछ होगा नहीं। सही बात है। और जैसे मतलब उस तरह का कोई सीवियर लक्षण भी नहीं आ रहा है, जैसे दम फूलने की शिकायत, सांस में तकलीफ, इस तरह का कुछ है भी नहीं। अच्छा। Confusion, mixes objectives and subjectives. इसी तरह मैंने बहुत कंफ्यूजन है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है क्या करें क्या नहीं। सही बात है, सही बात है। तकलीफ है। Confusion, heat during. ऐसा दवा मतलब बिल्कुल ठीक हो जाए। Light, desire for. You can read my blogs on Google visiting theartofhomeopathy.com. Now about the rubrics. अब हम लोग यहाँ पर rubrics को लेकर जो बातें करेंगे वो नए डॉक्टर्स के लिए है, क्योंकि पुराने डॉक्टर्स उसमें एक्सपीरियंस हासिल कर चुके हैं। ऊपर हमने जो rubrics लिए उसमें से ऑलमोस्ट सभी rubrics हमने अपने पिछले वीडियोस में डिस्कस कर चुके हैं। फिर भी उसमें से कुछ rubrics हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे जिसमें नए डॉक्टर्स को उसे समझने में कठिनाई न हो और वो अपने क्लिनिक में अच्छे से अप्लाई कर सके। द रूब्रिक इज डिलूजन, इमेज, फ्राइटफुल। इसमें पेशेंट डिलूजन की अवस्था में है और उसके मन में किसी चीज़ की इमेज, छाप बन जाती है जिसके कारण पेशेंट के मन में फ्राइट के, भयानकता के विचार आते रहते हैं। द नेक्स्ट रूब्रिक, ऑब्जेक्टिव, रीजनेबल। रिमेंबर ऑलवेज, Calcarea carb is present only in complete repertory and absent in synthesis repertory.
इसमें पेशेंट की बातों के पीछे या उसकी एक्टिविटीज़ के पीछे कुछ ना कुछ लॉजिक होता है, उसके अपने तर्क होते हैं। जैसे पेशेंट कहेगा कि सर मैं आपके यहाँ से 3-4 महीने से दवा खा रहा हूँ, दवा अच्छे से भी खा रहा हूँ, फिर भी कोई फ़र्क नहीं है। सर इतने दिनों में कुछ ना कुछ तो फ़र्क होना चाहिए था। पेशेंट की बात यहाँ पर तर्क संगत है, रीजनेबल है। यहाँ पर पेशेंट की बात सुनने के बाद हमें अपने मन में ऐसा लगेगा कि हाँ पेशेंट सही बोल रहा है, उसकी बातों में लॉजिक है। द नेक्स्ट रूब्रिक कन्फ्यूजन ऑफ माइंड मिक्सेस ऑब्जेक्टिव्स एंड सब्जेक्टिव्स। दिस रूब्रिक इज आल्सो इम्पोर्टेंट। इसमें पेशेंट कन्फ्यूजन की अवस्था में मिक्सिंग चालू कर देता है, अर्थात पेशेंट अपनी बिलीफ को, अपने विचारों को फैक्ट के साथ मिक्स कर देता है। बाहर की बातों को, अपने मन की बातों को मिक्स कर देता है, अपने मन की बिलीफ को, अपने थॉट्स को बाहर की चीज़ों की फैक्ट के साथ मिक्स कर देता है। ओके माय डियर डॉक्टर्स, सी यू अगेन विथ सम न्यू टॉपिक्स।